हेलो भाई लोग, कैसे हैं आप। तो हमने आज एक ही कंप्रेसर टैंक में, ये हमारे पास 100 का है और इसमें हमने दूसरी टंकी इस नली से जोड़ दी है जो 200 की टंकी है। ये रही, यहाँ से ये लाइन जाती है यहाँ पे, ये देख सकते हैं। क्योंकि एक ही वाल लगा के ये टंकी सिर्फ ऐसे ही है, तो इसको सभी हमने बंद कर दिया है और इस वाल को भी बंद कर दिया है। तो हमारी इसमें भी हवा रहेगी 100 जितनी है भाई, क्योंकि हमने 100 ही भरते हैं, हवा इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती हमें। तो एक ही कंप्रेसर से अंदर 2 टंकी हमने जोड़ दी है।